हौले से सिरहाने में रख कर ये यादें मेरे मन की झोली में छोड़ कर ये यादें आँखों से ओझल। ट्रेन एक्सीडेंट में इस बच्चे की पाँव और पूंछ पूरी तरीके से कट चुकी है। हम अभी इसे सर्जरी के लिए लेकर के आए हैं। आप कोई भी छोटा सा अमाउंट डोनेट करके इसकी जान बचा सकते हैं। धागा ये टूटे ना ये धागा